गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज मेरे फार्म का 25th डे है और कुछ दिनों पहले यहाँ पे साउंड का प्रॉब्लम आया था। तो जैसा कि मैंने दिखाया था कि जेंटामाइसिन, टाइलोसिन और बेनामिल का मैंने इंजेक्शन किया था, तो अभी साउंड बहुत कम गया है। उसके बाद मैंने एंटीबायोटिक भी चलाया था, क्विनासोल BH। उसके बाद अभी साउंड बहुत कम हो चुका है, एकदम नहीं है, बोलने से ही चलता है। और इनका जो लूज़ ड्रॉपिंग हो रहा था वो भी बहुत कम हो गया है। अभी फ़िलहाल तो ठीक हो चुका है। बहुत सारा जो फीड ड्रॉपिंग हो रहा था, फीड ड्रॉपिंग की वजह से FCR बहुत हाई हो जाता है, तो हमेशा कंट्रोल करना चाहिए फीड ड्रॉपिंग। और अभी तक लीटर भी ठीक ही है, ड्राई है एकदम यहाँ पे। फ़िलहाल तो सब ठीक है। और ये वाला मेडिसिन है, अगर साउंड की प्रॉब्लम आती है या बर्ड जब बहुत ज़्यादा पेंटिंग करता है, मतलब मुंह खोल के हाँफता है, तो ये वाला स्प्रे करने से, या फिर आप पानी में भी दे सकते हैं इसको, तो बहुत हेल्प मिलता है। इसमें एक्चुअली मिंट ऑयल है, मिंट ऑयल और भी बहुत सारे, लेवेंडर ऑयल, सेज ऑयल, ये बहुत कुछ है। इससे बहुत ही स्मूथिंग इफ़ेक्ट मिलता है, मतलब बर्ड्स को बहुत रिलीफ मिलता है अगर ये स्प्रे किया जाए ठीक तरीके से। तो ये भी मैंने स्प्रे किया 3 दिन, अभी ये ऑलमोस्ट खाली हो चुकी है, बस थोड़ा सा ही है इसमें, और 1 दिन शायद स्प्रे हो जाए। तो ये सब मैंने यूज़ किया है CRD या फिर जो भी साउंड की प्रॉब्लम बोल सकते हैं उसको भगाने के लिए मेरे फार्म से। आप भी ट्राई कर सकते हैं अगर आपके फार्म में CRD आता है, और आजकल तो हर एक फार्म में CRD की प्रॉब्लम आ ही रही है। साथ में यहाँ पे मेरे पास ये कंपनी से मिला है विटामिन SC, सेलेनियम और विटामिन E के साथ। ये मैंने कंपनी से लिया है, अगर आप बाहर से लेते हैं तब भी आपको मिल सकता है। ये भी आप इम्यूनिटी बूस्टर के लिए बहुत अच्छा है। ये भी बर्ड्स को चला सकते हैं सुबह के पानी में। फ़िलहाल तो यही मेडिसिन यूज़ की मैंने।